function that task is to initialize the object of the class. Fine. So constructor क्या होता है? The constructor this some points that we need to understand about the constructor. So first point is it is a special member function because its name and class name is same. That means constructor का जो भी नाम होगा और class का जो नाम होगा वो same रहेगा. That is constructor. Fine. Then constructor is invoked automatically when the object is created associated of its class. जब भी class का constructor object create होगा तब ही constructor invoke होगा. Fine. Then next point is the constructor is defined visibility mode. That means constructor is publicly declared. जब भी हम class में constructor का declaration करेंगे तब हमें public keyword का use करना पड़ेगा और publicly हम constructor को declare कर सकते हैं. Fine. Then third point is the constructor is not a virtual or static. That means हमारा जो constructor होगा वो virtual या static नहीं हो सकता. Fine. Then next point is constructor is not inherited. Okay. So constructor को हम inherit नहीं कर सकते हैं. But constructor is not inherited, but its derived class can call the constructor by using of base class. अगर base class में कुछ constructor होगे तो जो भी derived class होगा तो उसे inherits कर सकता है या access कर सकता है. Fine. Then next point is it should not have any return type, not even void. That means no return type and no return values. Okay. So return type हम यहाँ पे use नहीं कर सकते constructor के साथ. तो constructor कोई भी return value return नहीं करेगा और कोई भी return type use नहीं करेगा. Not even void. Void भी हम constructor के साथ use नहीं कर सकेंगे. Fine. So not return type. Okay. Then last point is the constructor will construct the value of data member of the class. So क्या करेगा? जो भी data member होगा उसकी value को construct करेगा. Fine. तो ये है हमारा constructor. Then in the constructor there are three methods by using parameter. So first one is default constructor. Second is default constructor. Then second is parameterized constructor. And third one is copy constructor. Okay. So first we see the syntax for constructor. First हम देखेंगे कि syntax क्या है constructor के लिए. So constructor syntax is that class then class name. That means हमारा constructor name और class name same होगा. So class name हम यहाँ पे constructor लेंगे. Okay. Then opening brace हमें क्या करना है constructor को publicly declare करना होगा. So by using public keyword we can declare a constructor. So class name and constructor name same होगा. तो इस example में हमें constructor हमने class name दिया है. तो यहाँ पे constructor, okay, then closing this. यहाँ पे हम constructor को यहाँ पे define भी कर सकते हैं. तो ये हमारा simple example हो गया constructor. Okay, so let's see the first constructor, default constructor. What is default constructor? If the constructor does not have any parameters, that means no argument list, that is called default constructor. जो ऐसा constructor होगा जिसमें कोई भी arguments नहीं होंगे, कोई भी parameter pass नहीं हो सकते by the constructor, so that constructor is called default constructor. Okay. Another meaning is that blank brackets indicates no acceptance of parameters. Means blank default constructor में क्या होगा? कि सिर्फ constructor के साथ blank brackets होगी, कोई भी parameter यहाँ
क्लास नेम। ओके सो देन नेक्स्ट देखो आपने क्या लिया है, आर एंड ए दैट इज डेटा मेंबर। सो आर फॉर रेडियस एंड ए फॉर एरिया ऑफ सर्कल। जो भी एरिया ऑफ सर्कल हम कैलकुलेट करेंगे वो हम इस वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। फाइन देन सर्कल। सो हम क्या देख रहे हैं अभी, कंस्ट्रक्टर देख रहे हैं। कंस्ट्रक्टर की डेफिनेशन क्या है कि कंस्ट्रक्टर इज अ स्पेशल मेंबर फंक्शन दैट इज कंस्ट्रक्टर नेम एंड क्लास नेम इज सेम। सो दैट इज कंस्ट्रक्टर एंड दिस इज अवर क्लास नेम। सो दीज आर सेम। तो क्लास नेम एंड कंस्ट्रक्टर अगर सेम होता है तो उसे हम फंक्शन नेम सेम होता है उसे हम कंस्ट्रक्टर कहेंगे। और यहाँ पे हमने डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर यूज किया है। सो व्हाट इज डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर, इफ द कंस्ट्रक्टर डज नॉट हैव एनी पैरामीटर्स दैट इज कॉल्ड डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर। ये कंस्ट्रक्टर के साथ देखो कि हमने यहाँ पे कुछ पैरामीटर्स यूज किए हैं नहीं, कुछ भी यहाँ पे आर्गुमेंट नहीं है ना कोई पैरामीटर्स है। ओके तो इसे हम डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर कहेंगे। तो डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर को हम पब्लिकली डिक्लेयर करते हैं, ये हमारा रूल है। जब हमने अभी देखा था कि कंस्ट्रक्टर डिफाइन अ पब्लिकली, दैट मीन्स हम पब्लिकली उसे डिक्लेयर करते हैं। सो पब्लिक एंड पब्लिक कीवर्ड या पब्लिक एस स्पेसिफायर फॉलोड बाय कोलन। सो कोलन के साथ ही हमें पब्लिक को यहाँ पे डिक्लेयर करना होता है। सो दैट इज सर्कल इज द इज अवर कंस्ट्रक्टर। यहाँ पे हम कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करेंगे। सो कंस्ट्रक्टर को डिफाइन करने के लिए यहाँ पे ओपनिंग एंड क्लोजिंग ब्रेस लगेगा और विद इन दिस बॉडी वी कैन यूज इनपुट एंड आउटपुट फंक्शन। ओके तो सी आउट में हम क्या लिखेंगे, हमें आउटपुट स्क्रीन पे क्या डिस्प्ले करना है कि कोई भी हमें रेडियस के लिए वैल्यू एंटर करना है। सो एंटर वैल्यू ऑफ रेडियस। तो यहाँ पे यूजर को क्या करना है कि रेडियस की कोई भी वैल्यू एंटर करनी है। सपोज मैंने 5 या 5.5 ये वैल्यू एंटर की फॉर रेडियस। ओके देन सी आर, अभी ये एंटर की हुई वैल्यू आर में स्टोर होगी, दैट मीन्स आर इक्वल्स टू 5.5। फाइन देन और हमें दो फंक्शन लगेंगे एरिया कैलकुलेट करने के लिए। हमने कैलकुलेट नाम का एक फंक्शन लिया और वो जो एरिया हमने कैलकुलेट किया उसे हम डिस्प्ले करने के लिए डिस्प्ले फंक्शन का यूज करेंगे। फाइन तो हमारे दो फंक्शन है। ये हम प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा था कि इनसाइड द मेंबर फंक्शन एंड आउटसाइड द मेंबर फंक्शन। तो ये हम आउटसाइड द मेंबर फंक्शन का यहाँ पे यूज करेंगे। सो यहाँ पे हमने सिर्फ फंक्शन को डिक्लेयर किया है, डिफाइन नहीं किया है, ये हम क्लास के बाहर हमने डिफाइन करेंगे। सो यहाँ पे हमारा क्लास क्लोज हो रहा है। फाइन क्लास के अंदर क्या है, कंस्ट्रक्टर और दो मेंबर फंक्शन। ओके देन हियर वी सी द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दिस टू फंक्शन। सो फर्स्ट फंक्शन इज कैलकुलेट। सो रिटर्न टाइप क्लास नेम स्कोप रिलेशन ऑपरेटर एंड फंक्शन। ओके सो वॉइड सर्कल कैलकुलेट। कैलकुलेट फंक्शन में हम क्या कैलकुलेट करेंगे, एरिया ऑफ सर्कल। सो फॉर्मूला इज दैट ए इक्वल्स टू पाई इंटू आर स्क्वायर, दैट मीन्स 3.14 इंटू आर इंटू आर। तो यहाँ पे हम ए इक्वल्स टू 3.14 इंटू आर, हमने आर की वैल्यू क्या ली है 5.5। सो 5.5 इंटू 5.5 और जो भी यहाँ पे कैलकुलेशन आएगा वो हमारा ए में स्टोर होने वाला है। फाइन देन अभी हमने कैलकुलेट किया एरिया ऑफ सर्कल, सो उसे हमें डिस्प्ले करना है। तो डिस्प्ले करने के लिए हमने डिस्प्ले फंक्शन यूज किया। सो वॉइड सर्कल स्कोप रिलेशन ऑपरेटर एंड डिस्प्ले फंक्शन। तो डिस्प्ले फंक्शन के अंदर हम क्या कर रहे हैं कि एरिया ऑफ सर्कल डिस्प्ले करेंगे। सी आउट फंक्शन का यूज करके हमें डबल कोटेशन में जो भी हम यहाँ पे मैसेज या टेक्स्ट मैसेज लिखेंगे वो हमें डिस्प्ले स्क्रीन आउटपुट स्क्रीन पे डिस्प्ले होगा। सो एरिया, तो हमने आउटपुट स्क्रीन पे क्या डिस्प्ले होगा, एरिया ऑफ सर्कल दैट मीन्स ए इक्वल्स टू जो भी हमारे यहाँ पे वैल्यू आएगी कैलकुलेशन को यहाँ पे डिस्प्ले होगी। ओके सो अब हमने क्या करना है कि जब तक हम ऑब्जेक्ट नहीं करेंगे तब क्रिएट नहीं करेंगे तब तक ये कंस्ट्रक्टर या जो भी हम फंक्शन यूज कर रहे हैं वो इनिशियलाइज नहीं होंगे। ओके सो फर्स्ट वी मेक ऑब्जेक्ट फॉर सर्कल क्लास। सो सर्कल एंड सी, सी इज अवर ऑब्जेक्ट। बाय यूजिंग ऑब्जेक्ट एंड पीरियड ऑपरेटर वी कैन एक्सेस द मेंबर फंक्शन। सो सी डॉट कैलकुलेट एंड सी डॉट डिस्प्ले। ओके जब हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और उसे इन्वोक करेंगे तो बाय यूजिंग दिस ऑब्जेक्ट एंड पीरियड ऑपरेटर
as if a calculate function and display function. Fine. और आपको एक चीज याद रखनी है कि जब तक हम ऑब्जेक्ट क्रिएट नहीं करेंगे कंस्ट्रक्टर कॉल नहीं होगा. जैसे यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्रिएट किया तो ऑटोमेटिकली क्या होगा कि सर्कल नाम का कंस्ट्रक्टर, जो भी कंस्ट्रक्टर आप यूज करेंगे वो इनिशियलाइज होगा. ओके, सो सर्कल ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के बाद सर्कल इनिशियलाइज इन्वोक होगा कंस्ट्रक्टर, दैन कैलकुलेट ऑपरेटर फंक्शन इन्वोक होगा, दैन डिस्प्ले फंक्शन. सो हमारा आउटपुट स्क्रीन कैसे होगा, एरिया आउटपुट स्क्रीन पे पहले मैसेज आएगा एंटर रेडियस, जो कि हमने एंटर की है r इक्वल्स टू 5.5, देन a इक्वल्स टू जो भी हमारा कैलकुलेशन आएगा एरिया ऑफ सर्कल का, ये यहाँ पे हमें डिस्प्ले होगा. और आपको पता है गेट स्टेज फंक्शन इज यूज टू होल्ड द आउटपुट स्क्रीन. जब तक कोई यूजर इनपुट कीवर्ड से कोई प्रेस की प्रेस नहीं करेगा, इनपुट नहीं देगा, तब तक वो आउटपुट स्क्रीन को होल्ड करने के लिए